ले बेटा टॉमी, तेरे को भूख लगी है और मेरे को भी भूख लगी है, मैं तेरे को जल्दी से खाना परोस देता हूँ। अरे पापा, लेकिन इसमें तो कुछ भी नहीं है, आप खाली कटोरी और प्लेट क्यों उठा लाए हो? अरे नहीं बेटा, देख कितना स्वादिष्ट है, मैं तेरे को जरा टेस्ट करा के दिखाता हूँ, ये देख। अरे कहीं मेरी नाक और आंख दोनों ये खराब तो नहीं हो गए हैं? दोस्तों, टॉमी की आंख और नाक खराब है या उसके पापा झूठ बोल रहे हैं, यह जानने से पहले अगर आप भोले शंकर के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। अरे पापा, टेस्ट तो छोड़ो, इसमें कोई स्मेल भी नहीं आ रही, कहीं आप पागल तो नहीं हो गए हो? पापा, टॉमी कुत्ता जरूर है लेकिन समझदार है, उसको पता है इसमें कुछ भी नहीं है, आप टॉमी को इतना पागल मत समझो। दोस्तों, जल्दी से एक लाइक कर दो, मुझे बताओ कि मैं कितना समझदार हूँ।